आज के इस वीडियो में हम प्रोजेक्ट तेजस के बारे में जानेंगे। 1983 में स्थापित लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट (LCA) कार्यक्रम का उद्देश्य एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एजेंसी (ADA) और हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड (HAL) द्वारा एक भारतीय निर्मित सिंगल इंजन फाइटर जेट को डिजाइन करना था। 2003 में भारत के तत्कालीन प्रधानमंत्री श्री अटल बिहारी वाजपेयी जी द्वारा इसका नाम बदलकर तेजस कर दिया। जब उन्होंने पहली उड़ान देखी तभी इसका नाम तेजस रखा गया। पुराने MiG-21 की बेड़े की जगह अभी 2 स्क्वाड्रन है, अर्थात स्क्वाड्रन 45 फ्लाइंग ड्रैगर्स और स्क्वाड्रन 18 फ्लाइंग बुलेट्स। दोनों तमिलनाडु के सुलूर वायुसेना बेस पर आधारित है। स्क्वाड्रन का मतलब जहां पर एयरक्राफ्ट का ग्रुप रहता है।